तो आज ही आस गोटे बहुत बढ़िया प्लेस को। तो फ्रेंड्स फाइनल आसी पहुँची गलु। बहुत रहस्य भरा जगह ये। हे गाइज गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आ गोटे मोर नुआ वीडियो को आपण माने बहुत बहुत स्वागत। तो वर्तमान समय बाची 11:40। तो आसती गोटे जगह को बुलायापी। तो ब्लॉग कौन प्लान नाला। तो आज आस गोटे बहुत बढ़िया प्लेस को जार ना हूँ समीवृक्ष। तो यूट्यूब प्राय 30 किलोमीटर दूर हम। तो मो बैकग्राउंड देखिपे तो केमतिका पहाड़ एकदम धान खेत बहुत बढ़िया लोकेशन। रास्ता भी एकदम मस्त चकाचक अच्छी। तो बर्तमान मो सांगे मो सांग अच्छी तो मु अच्छी। तो लोकेशन टा बहुत बढ़िया लगे बहुत सुंदर प्लेस टे एकदम हलदी हलदी कलर पहाड़ पाखर जगह। तो चलते जावा आज ब्लॉग को यूँ आरंभ करवा देखा सेठिकार लोकेशन के अच्छी। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to... तो फ्रेंड्स बाटर आसु आसु गोटे बहुत बढ़िया जगह पड़ला। देखो बैक साइड केमतिका पूरा जंगल ही जंगल गछ फाने गछ पूरा मझे गोटे रास्ता जाइए। तो भाविले टे छेड़ा हाँ टे रेस्ट करिया। बहुत सुंदर लगुच गछटा। तो मो सांग मु आसिक बस देखु केमतिका बहुत सुंदर लगुच पूरा प्रकृति भरा हरा भरा एकदम बहुत सुंदर लगुच। तो ये किस समय रेस्ट करिया बसिया। तो आम ये पाखापाखि 30 किलोमीटर भाई आस सारे। तो आ बाकी 25 किलोमीटर अच्छी लंग जर्नी अच्छी। तो भाविल टे 5-10 मिनट रेस्ट करिया बसिया। तो तापर पुणी जीवा। तो फ्रेंड्स फाइनल आसी पहुँची गलु स्वामीवृक्ष। तो बर्तमान मो बैकग्राउंड देख पार्थिव केमती गोटे लिंग माने एमती पहाड़ अच्छी जे शिवलिंग भाई देखा। तो आउ गोटे बैकग्राउंड अच्छी दीटा हूँ गदा आ गोटे हूँ धनुतर। तो बहुत बढ़िया प्लेस। तो गूगल मैप्स रे आमको देखा 57 किलोमीटर किंतु एटी पहुँचते पहुँचते आमको 2.5 घंटा टाइम लगिगला। गूगल सेमती करेक्ट इनफॉरमेशन देखो ना। तो आमको पचारि पचारि रास्ते पड़ला। तो बाय द वे बर्तमान आम लोकेशन में पहुँची सारी। तो जीवा चलो भीतर को जीवा। बर्तमान ये हूँ तार मेन गेट जोटा हूँ बर्तमान आप देखुं दीटा गदा भितर जो धनुधर अच्छी भर मेन गेट जीवा तार लोकेशन देखा देखिकी एंजॉय करवा आपन को भी देखा आम भी देखा एंजॉय करवा। तो चलते भीतर को जीवा। तो फ्रेंड्स तो बर्तमान हम जाकि मेन लोकेशन पहुँची सारी। तो बर्तमान देखिपे मो बैकग्राउंड रोचे व्यू देखिपे। तो केते सुंदर लगुच बहुत सुंदर लगुच। तो एकदम जंगल भरा एकदम बड़ बड़ पत्थर सहित पहाड़ सहित आ ये जगार किसी रामायण रहस्य भी लुचि रही। आमको ये चप्पल जूता सहित जूता रखी जाते पड़ो ऊपर जाते पड़ो।
ये केतरा सीढ़ी अच्छी सीढ़ी केतरा अच्छी पाउच केते अछि 51 52 तो ये 51 52 वाला पाहाच अच्छी तो ऊपर को जीवा आगे तो आपण मैंने मो बैकग्राउंड देखिपे पंचु पांडव सहित द्रौपदी छिड़ा होती तो ये हूँ पंचु पांडव जिते बनवास जाते पड़ता अज्ञातवास जाते तो से समय ये जो जगह ये पहाड़ पर्वत आप जहाँ देखुं ये से समय जगह तो बहुत सुंदर लोकेशन ये तो आज आम आसुँ बुलवा तो मूर्ति प्रतिस्थापना कराई वो मो बैकग्राउंड देखिपे गोटे ऊपर सीढ़ी जाइए तो सेठी भी बहुत किसी देखा अच्छे तो चलते जावा से देखा कौन अच्छी कौन ना तो आपण मैंने देखिपे जे मो बैक साइड रे समीवृक्षर हिल अच्छी पहाड़ अच्छी तो ये देवला पंचायत अंडर कप्तिपदा ब्लॉक रो मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट जाऊँगी तो एठी प्रति वर्ष वर्ष जनवरी रे 14 तारिख मकर संक्रांति बहुत माने बड़ आकार गोटे पालन करा जाए तो इतिहास कहे कि एठी पंचु पांडव बा पांच भाई तांको पत्नी द्रौपदी सहित आसी यही जो समीवृक्ष ना हूँ आगुरी गोटे गोटे गछ थिला से गछटा कलिजुगर समय अनुसार ये गोटे बहुत बड़ा स्टोन ही सारी पहाड़ ही सारी तो ये तो आ ना समीवृक्ष दि जाए पहाड़ ना तो ये गोटे मात्र स्टोन गोटे पत्थर गोटे तो आ तला आसिक से समय लुचि रही तो ता ना समीवृक्ष तो बहुत सुंदर प्लेस बहुत एकदम वन ऑफ द मोस्ट पिकनिक स्पॉट बोली भी कह तो चलो ए तलू जा तलू जा देखा केमती कौन सेठिकार लोकेशन केमती व्यू केमती अच्छी एकदम कहवा गले बहुत सौंदर्य भरा एकदम मस्त पिकनिक वन ऑफ द मोस्ट पिकनिक स्पॉट गोटे बहुत सुंदर लगुच बहुत बढ़िया लगुच तो चलो ए तलू जा बुली आसवा पाखापाखि आप देखिपे तो आगू टे जाके देखा आगे कौन अच्छे कौन ना ऊपर तो बहुत बड़ा पहाड़ फाड़ अच्छी तो आमको चढ़िया मुस्किल तो जीवा पाखापाखि ये बुलिकी तब रिटर्न करवा कहीं पाखापाखि है 3टा हो गला बर्तमान पाखापाखि 3टा हो तो आमको फेरला बेलू संध्या पाखापाखि हो तो मुझे भावुँ आउ अध घंटे पाखापाखि बुलाबुली करें रिटर्न करा घर को कहीं बहुत सारा पहाड़ माने बहुत खराब रो रास्ता जी सब तो बहुत जंगल मैंने पार करते पड़ो ये सेमती रिसोर्ट ना कि होटेल ना कि आम रात रही पार तो चलो जीवा जाके देखा आगू कौन अच्छी तो फ्रेंड्स आम से गलु बुलू तो बहुत बढ़िया जगह थी तो अभी घर को जाऊँ कहीं हूँ जंगल अच्छी तो आमको दीटा जंगल पहाड़ माने क्रॉस करार अच्छी तो बर्तमान समय बहुत माने पाखापाखि आस संध्या समय अच्छी जेहेतु एठिकार वन्यजंतु जी सब रास्ता पाक माने संध्या टिके है माने आसी पहुँची होती
तो पाखापाखि कहवा लोक अनुसार जिते जल्दी जावा हेते भल कहीं 55-60 किलोमीटर जीवार अच्छी तो अभी घर को रिटर्न करूँ तो चलो जी घर को जीवा। तो फ्रेंड्स आम बर्तमान सामिब्रुख्या पाखु रिटर्न आसलु तो 15 कि 20 किलोमीटर मुझे चलिक आसली तो बर्तमान दीपू चलियो तो बर्तमान सब जंगल पूरा आगू गोटे बहुत बड़ा पहाड़ से पहाड़ कलापर जाम डेस्टिनेशन पहुँचू आम मार्केट होम टाउन तो चलो जीवा तो पूरा पहाड़ क्रॉस करा जल्दी क्रॉस न कले कहीं संध्या हो संध्या आगे आगे जाइबनी कहीं पूरा सब पहाड़ आगू गोटे बहुत बड़ा पहाड़ अच्छे तो जीवा चलो देखा। I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. तो फ्रेंड्स बहुत से भोक लगी तो बर्तमान आसचु आम मार्केट को बर्तमान हम फास्ट सूप ऑर्डर कर तो देखिपे मस्त एकदम यमी यमी सूप तो ट्राए करवा सूप देखा बेस्ट। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking. तो फाइनली खाया सरीगला किसी घर को जीवा घर किसी नबार अच्छे तो नहीं तो घर को जीवा। तो फ्रेंड्स फाइनल आसी घर पहुँची गली तो आज ब्लॉगटी बहुत नेक्स्ट लेवल पर था बहुत एंजॉय कलु तो आज ब्लॉगटी आपको केमती लगला लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करने जमार भूलें तो देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे बाय।